चलो आज एक और पार्सल अनबॉक्स करते हैं जो कि अमेज़ॉन से मैंने मंगाया है। यहाँ पे एक बहुत ही छोटा सा बॉक्स आया है। मैंने मंगाया था पॉन्ड्स की बीबी क्रीम। तो चलो इसको ओपन करते हैं। बॉक्स ओपन किया तो ये बहुत ही छोटी सी क्यूट सी एक डिब्बी मुझे दिखाई दी। तो जब इस डिब्बी को ओपन किया ना तो अंदर उससे भी छोटी एक क्यूट सी ट्यूब दिखाई दी, जिसे देख करके बहुत अच्छा लग रहा था। पर क्वांटिटी जो है वो बहुत ज़्यादा कम है। इसमें SPF 30 PP+ है। बट मैं 99 रुपीज़ में ये बहुत छोटी सी मेरे को ट्यूब लग रही थी। पता नहीं वर्थ है कि नहीं, मैंने फ़र्स्ट टाइम इसको ख़रीदा है।